अस्सलाम वालेकुम। आज हम फायर अलार्म सिस्टम में स्मोक डिटेक्टर के बारे में बात करेंगे कि इसे हम क्लीन कैसे करते हैं। ये देखें जी, ये हीट डिटेक्टर है एनीमी कंपनी का, और इसी तरह ये स्मोक डिटेक्टर है। ठीक है, इसको अब सफाई का तरीका ये है, ये इसकी किट है। इसमें ये एलईडी है जो ब्लिंक करते सप्लाई के लिए, और ये स्मोक डिटेक्टर है जो कि स्मोक को डिटेक्ट करता है। और इसके अंदर ये इसका फ़िल्टर है जिसमें स्मोक आता है। तो हम इसे खोल के ब्लोरिंग करेंगे। ये हम ब्लोर से कर चुके हैं और ये देखें ये क्लीन हो चुका है। और इसके बाद हम इसकी फ़िटिंग कर देंगे। जी ये देखें, हमने इसकी सफाई करने के बाद इसको पैक कर दिया दोबारा इसकी असल हालत में। यही थी स्मोक डिटेक्टर की क्लीनिंग।